अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये देखें, ये हमारा हाई क्वालिटी कैटल बॉन फिश AK प्रोडक्ट, ये हमारी कंपनी का नाम है। और ये इस तरह से हम पैक करते हैं। ये ½ kg की हमने पैकिंग की है और ये इस तरह से हम इसको पैक करके और इसको रवाना कर देते हैं। ये देखिए जी, ये देखें, उस वक्त मैंने आपको कैटल बॉन फिश रखते हुए दिखाया था और अब ये पैकिंग का मरहला हमारा यहाँ मुकम्मल हुआ। ये देखें, ये बिल्कुल एकदम ये बेहतरीन इसकी इस वक्त जो है ये पैकिंग हो गई है। ये देखें आप, ये इस तरीके से हम क्लाइंट को रवाना करते हैं।